हेलो व्यूअर्स, आज हम आपको डकार आने के इलाज के बारे में बताएंगे। अक्सर लोगों को खाना खाने के बाद खट्टी डकार आती हैं, यानी मुंह के जरिए गैस खारिज होती है। डकार गजा की नाली मैदे और मुंह की बीमारी है। इसमें गैस मुंह के जरिए शोर के साथ खारिज होती है। जब हम पानी या खुराक खाते हैं तो मैदे में गैस पैदा होती है। यही गैस डकार की सूरत में खारिज होती है। डकार आने की मुख्तलिफ वजूहात होती हैं। अल्सर, गजा की एलर्जी, पित्ते का मसला, इन्फेक्शन, ज़्यादा खाना या मशरूबात ज़्यादा पी लेना वगैरह। इसके इलाज के लिए 5 छोटी इलायची को 1 गिलास पानी में 10 मिनट तक उबालें और दिन में 2 मरतबा पिएँ। ये बहुत मौसर है। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें।